डॉक्टर, मैं बहुत ज़्यादा स्नोर करती हूँ, क्या मुझे स्लीप एपनिया है? स्नोरिंग के बहुत सारे कारण होते हैं। अगर आपकी नाक में कोई दिक्कत है, नाक की हड्डी बढ़ी हुई है, नाक के अंदर पॉलिप्स हैं, वो भी स्नोरिंग कर सकते हैं। आपके गले में कोई दिक्कत या स्लीप एपनिया, ये 3-4 चीज़ें आपको स्नोरिंग करवा सकती हैं। हर स्नोरिंग स्लीप एपनिया नहीं होती। काफ़ी सारे पेशेंट्स में सिर्फ स्नोरिंग होती है पर कोई सिम्टम्स नहीं होते, विच इज़ कॉल्ड प्राइमरी स्नोरिंग। अगर स्नोरिंग के साथ आपको दिन में सारा दिन नींद आना, रात में बार बार नींद खुल जाना या नींद में सांस रुक जाना, अगर ऐसे कोई भी सिम्टम्स हैं तो ये स्नोरिंग स्लीप एपनिया के सिम्टम्स हो सकते हैं। अगर आपको भी स्नोरिंग के साथ ये एड ऑन सिम्टम्स हैं तो एक स्लीप स्पेशलिस्ट से मिलिए और अपना टेस्ट करवाएं।